स्कूल जाते टाइम नहाने के लिए नखरे करने वाले बच्चे स्कूल से आते टाइम बारिश में खुशी खुशी नहा लिए। घर पे पापा भी खुश कि आज तो चाय के साथ गर्मा गर्म पकौड़े मिलेंगे। खेतों में किसान खुश कि अब की बार फसल अच्छी होगी। और तो और बैल्कनी में पानी पीने वाली चिड़िया भी खुश, सिवाय मम्मी को छोड़ के, क्योंकि मम्मी का तो काम बढ़ गया। लेकिन इस सब के बावजूद मेंढक से लेके इंसान तक हर कोई बारिश का बेसब्री से इंतजार करता है, क्योंकि जब जमीन तपने लगती है और हवा जलने, तब बारिश की बूंदे ही तो है जो राहत देती है।